So here we go. Start with the first topic. यस कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम. ठीक है, बहुत बड़ा टॉपिक है आई नो, बट धीरे धीरे करेंगे तो हो जाएगा. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू फोकस ऑन हार्ट साउंड्स. तो सबसे पहले हम एक चीज़ देखते हैं जो हमारी कार्डियोवैस्कुलर साइकिल है. ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर एज्यूमिंग अ फेज दैट is known as arterial systole. Let me write it here first of all. We are in the phase of atrial systole. तो atrial systole में बेसिकली क्या होगा, ऑब्वियसली एट्रिया करेंगे कॉन्ट्रैक्ट और ब्लड आएगा फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल्स. वी से लाइक दिस. ठीक है, जिस चीज़ पे हमें ध्यान रखना है कि इस केस में वॉल्व्स की क्या सिचुएशन होगी, तो वॉल्व्स ऑब्वियसली ओपन होंगे. ठीक है, पूरे चैप्टर हार्ट साउंड्स का है तो ऑब्वियसली हमारा फोकस पूरा वॉल्स पे रहेगा. तो दोनों एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स क्या होंगे, ओपन है इस केस में, समथिंग लाइक दिस. ठीक है, एंड हमें पता है एट्रियल सिस्टोल में कितना ब्लड जाता है फ्रॉम एट्रिया टू वेंट्रिकल्स, दैट इज 30%. ठीक है, बाकी का 70% हमें पता है पैसिवली जाता है एंड दैट फेज इज कॉल्ड एज फर्स्ट रैपिड फिलिंग फेज. ठीक है, अब एट्रियल सिस्टोल हो गया, ब्लड पहुंच चुका है वेंट्रिकल्स में. अब एक नेक्स्ट फेज आएगा जिसका नाम हम देते हैं आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. व्हाट वी से इज आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. ओके, इसका आसान सा मतलब क्या है. ठीक है, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है और वेंट्रिकल्स यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट करेंगी. लेट अस एज्यूम द हार्ट अगेन. ये हमने हार्ट फिर से बना दिया, 4 चैम्बर्स. ठीक है, इस केस में अब सबसे मेन चीज़ जो हमें फोकस करने की आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. इसका मीन्स जो भी ब्लड का वॉल्यूम है वेंट्रिकल्स में वो चेंज नहीं हो रहा. इसका मतलब सारे वॉल्व्स क्लोज हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जिन वॉल्व्स की बात हमने अभी अभी की थी एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व्स, तो यहाँ पे इस फेज में वो क्या हो जाएंगे, क्लोज. ओके, एट्रिया ऑलरेडी अपना ब्लड भेज चुके हैं वेंट्रिकल्स में, तो अब ये वॉल्व क्लोज हो जाएंगे और वेंट्रिकल्स ने कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू किया है. दिस फेज इज व्हाट वी कॉल एज आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. अनदर थिंग वी नीड टू फोकस ऑन इज एओर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल्व्स. वी एज्यूम दैट दिस इज लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल से हमारी क्या निकलती है, ये एओर्टा निकल रही है. ओके, सो यहाँ पे यदि एओर्टिक वॉल्व्स की बात की जाए विच आई लेवल एज समथिंग एज रेड मार्कर्स. ओके, रेड कलर में इसको डिनोट कर रहे हैं, तो ये भी अभी बंद है. और यदि पल्मोनरी वॉल्स की बात की जाए तो यहाँ पे पल्मोनरी वॉल्स भी अभी क्लोज्ड हैं. ठीक है, अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वॉल्यूम में चेंज नहीं होगा. दिस इज द फेज ऑफ आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन. अगेन व्हाट वी नीड टू फोकस ऑन इज द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स. दैट गिव्स अस द फर्स्ट हार्ट साउंड विच वी लेबल एज S1, जहाँ पे हमारे माइट्रल और ट्राइकस्पिड दोनों वॉल्स क्लोज हो जाते हैं. ओके, व्हाट विल बी द नेक्स्ट फेज. अब वेंट्रिकल्स एम्प्टी होना शुरू हो जाएंगे जिसे हम कहते हैं इजेक्शन फेज. सो लेट अस ड्रॉ द हार्ट अगेन. अब क्या हो रहा है, ओके, एओर्टिको वेंट्रिकुलर वॉल्स या फिर एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स ये ऑलरेडी क्लोज्ड हैं. ओके, हम बात कर रहे थे एओर्टिक वॉल एंड जो हमने लेबल किया था पल्मोनरी वॉल. ओके, अब वेंट्रिकल्स के प्रेशर की वजह से ये ओपन होते हैं. ओपन होते ये हमें पता है, बट जिस चीज़ पे हमें फोकस करना है कि ये एक्चुअली सडनली ओपन होते हैं. ठीक है, और इनकी सडन ओपनिंग की वजह से एक साउंड आती है, बहुत ही माइन्यूट साउंड आती है जिसको हम कहते हैं इजेक्शन क्लिक. ओके, सो दिस इज द फेज ऑफ इजेक्शन फेज. That denotes are that ventricles are in systole. वेंट्रिकुलर सिस्टोल को ये डिनोट करते हैं. और हमने अभी जो एक चीज़ देखी कि जो वेंट्रिकल्स सिस्टोल में है तो प्रेशर से ये वॉल्स ओपन होते हैं और इन वॉल्स की ओपनिंग की वजह से एक साउंड आती है जिसको हम कहते हैं इजेक्शन क्लिक. इजेक्शन के बेसिस पे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. व्हाट वी नीड टू रिमेंबर इज इजेक्शन क्लिक किसके बाद आता है. हमने अभी अभी देखा कि S1 के जस्ट बाद इजेक्शन क्लिक सुनाई देता है. अच्छा, नाउ लेट अस प्रोग्रेस टू द नेक्स्ट स्टेज. बट बिफोर दिस वन थिंग वी नीड टू फोकस ऑन इज, हमने देखा कि इस केस में यस एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स क्लोज्ड तो हैं, बट ड्यू टू द प्रेशर exerted by ventricular systole,
जहाँ पे एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स ये दोनों तो ओपन हो ही रहे हैं, बट साथ में एक और चीज़ होती है, दैट इज बल्जिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्स। ये बल्ज आउट हो जाते हैं टुवर्ड्स द एट्रियम, जिसकी वजह से ही हम जेवीपी कर्व ड्रॉ करते हैं तो उसमें हमें एक छोटी सी पीक दिखाई देती है। ओके, इन चीज़ों को जस्ट साइड में रखते हैं और नेक्स्ट स्टेज की तरफ हम देखते हैं कि अब क्या होता है। अब आता है स्टेज ऑफ वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। वेंट्रिकल्स ने सिस्टोल करके ब्लड को पहुंचा दिया है, अब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करेंगे और इसी के साथ फेज चलता है, दैट इज वी कॉल एज आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन, क्योंकि अभी तक मेट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्स खुले नहीं है। फिर से देते हैं, जो बल्जिंग आउट थी इनकी वो अब नॉर्मल लेवल पे आ चुकी है, क्योंकि वेंट्रिकल्स का सिस्टोल अब खत्म हो चुका है। इसके अलावा अब क्योंकि वेंट्रिकल्स जाने वाले हैं रिलैक्सेशन में, तो यहाँ पे एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स के साथ क्या होगा, अब वो होंगे क्लोज, और उनके क्लोजर की वजह से हमें सुनाई देगी यस, ऑल वी गेस्ड करेक्ट, दैट इज सेकेंड हार्ट साउंड। सो अब यहाँ पे एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स दोनों क्लोज हो चुके हैं और इनके क्लोजर की वजह से हमें सुनाई देती है सेकेंड हार्ट साउंड, दैट वी ऑल्सो कॉल्ड एज डब, एंड दैट इज लेट अस लेबल इट एज S2. We also write it as what we call as A2P2. A2P2 मतलब दोनों एओर्टिक वॉल्स एंड पल्मोनरी वॉल्स का क्लोजर। अच्छा, यहाँ पे हम एक और चीज़ देखते हैं कि एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्स का क्लोजर में एक छोटा सा टाइम लैग होता है, एंड दैट टाइम लैग इंडिकेट्स कि दोनों साथ में क्लोज नहीं हो रहे, ठीक है, एक पहले हो रहा है एक बाद में हो रहा है। वी कैन रिमेंबर कि ये टाइम लैग बहुत ही माइन्यूट होता है, दैट इज़ 30 मिली सेकेंड्स, बट यदि गौर लगा के सुना जाए तो ये हम सुन सकते हैं। मैंने तो सुना नहीं, बट हम ट्राई कर सकते हैं, मैं भी करूँगा जब जाएंगे। खैर, इसके बाद आते हैं हम हमारे नेक्स्ट फेज पर। अब क्या होगा, ओके, अब ऑब्वियसली यहाँ पे हमारी एट्रिया फिल होंगी, एंड दैट इन द फाइनल फेज क्या होगा, हमारे माइट्रल और ट्राइकस्पिड एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स जिन्हें हम कह रहे हैं वो क्या होंगे, अब ओपन हो जाएंगे। सो दे आर गोइंग टू ओपन, लेट अस ओपन देम। ये लो ओपन हो गए। अब फिर से ये ओपनिंग भी एक प्रेशर के साथ होती है, जैसे कि हमने एट्रियोवेंट्रिकुलर में देखा था, और इस प्रेशर की वजह से भी एक छोटा सा साउंड सुनाई देता है, दैट वी कॉल एज ओपनिंग स्नैप। व्हाट डिड वी जस्ट स्टेटेड, फिर से व्हाट इज द रीजन इज ओपनिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्स। फिर से इनको भी हम M2T2 कह सकते हैं, जैसे हमने इनको E2P2 कहा। एंड अनदर थिंग इज ओपनिंग स्नैप कौन सी साउंड के बाद आता है, वी जस्ट सॉ दैट S2 के बाद आता है। सो व्हाट वी जस्ट सॉ, लेट अस रिकैप इट क्विकली। सबसे पहले क्या था, एट्रियल सिस्टोल था। एट्रिया ने फोर्सफुली अपना जो भी रिमेनिंग 30% ब्लड था वो वेंट्रिकल्स को दे दिया था, एंड जिसके बाद एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स कर गए थे क्लोज। और क्योंकि एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स ऑलरेडी क्लोजर में थी, तो अब वेंट्रिकल्स का एक फेज शुरू होता है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। तो यहाँ पे हमने एक चीज़ देखी सबसे पहले, जो था हमारा S1 साउंड। ओके, S1 साउंड दैट वी गॉट ऑन आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज। ओके, इसके बाद हमने क्या देखा, S1 के बाद हमने एक छोटा सा इजेक्शन क्लिक देखा ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स। सो लेट अस लेबल इट ऑल्सो, वी गॉट इजेक्शन क्लिक। रीज़न हमें इसका पता है, ओपनिंग ऑफ एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स। एंड देन व्हाट हैपेंड वाज कि वेंट्रिकल्स जाने वाली थी रिलैक्सेशन में, जिसके पहले ही हमारे एओर्टिको पल्मोनरी वॉल्स हो गई क्लोज, और इनके क्लोजर की वजह से हमें सुनाई दी सेकेंड हार्ट साउंड, और सेकेंड हार्ट साउंड के बाद जस्ट बाद हमें सुनाई दिया ओपनिंग स्नैप, दैट वाज ड्यू टू ओपनिंग ऑफ माइट्रल एंड ट्राइकस्पिड वॉल्स। तो इजेक्शन क्लिक के बाद हमने देखा वी गॉट S2, एंड देन व्हाट वी गॉट वाज ओपनिंग स्नैप। ओके, and then again the phase of isovolumetric contraction and closure of atrioventricular walls. Okay, now what we got is कि S1 से लेके ये जो भी फेज है,
ठीक है। यहाँ पे क्या है, सिस्टोल चल रहा है वेंट्रिकल्स का ऑब्वियसली, और इसके बाद हमारा क्या वेंट्रिकुलर डायस्टॉल शुरू हो जाता है। सो S2 और ओपनिंग स्नैप जो होता है वो डायस्टॉल के फेज में होता है। दिस इज ऑल्सो ईजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड। नाउ फोकसिंग ऑन सम एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स। फर्स्ट ऑफ ऑल एक और चीज़, जो ये चारों साउंड्स हम देख रहे हैं, ठीक है, ये चारों साउंड्स हाई पिच होती हैं। अच्छा, हाई पिच होने का हमारे लिए क्या सेंस है, ठीक है, सिंपल सी बात है, हमारे स्टेथ में दो पोर्शन होते हैं, जो बड़ा वाला डायफ्राम होता है और छोटी वाली बेल होती है, कुछ ऐसा हमारे स्टेथ का हेड होता है, ठीक है। तो जो भी हाई पिच साउंड्स हैं वी कैन ईजिली हियर देम फ्रॉम द डायफ्राम पोर्शन ऑफ आर स्टेथ। जबकि जो लो पिच साउंड्स होंगी, जिनके बारे में हम अभी बात करने वाले हैं, ठीक है, वी माइट हैव ऑल्सो हर्ड ऑफ देम बिफोर, S3 और S4 भी हार्ट साउंड्स होती हैं। ओके, सो इनको जनरली ये बेल से सुनाई देती हैं, बेल पार्ट ऑफ हमारा स्टेथ। ओके, अब S3 और S4 की बात करते हैं। सो व्हाट एक्चुअली हैपनिंग इज, यहाँ पे हमने देखा ओपनिंग स्नैप। ओपनिंग स्नैप वाज ड्यू टू ओपनिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स। अब यहाँ पे एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स ओपन हो चुके हैं। अब नॉर्मल इंसान में क्या होगा, ओपन होते ही ब्लड वेंट्रिकल्स की तरफ जाएगा। बट अब कोई पेशेंट है, सपोज कीजिए हमारे पास CHF का, ठीक है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर का पेशेंट है, तो उन पेशेंट्स में क्या होगा, जो नॉर्मल फ्लो होता है, हमें पता है फ्लूइड के फ्लो होते हैं, ठीक है, वो टर्बुलेंट फ्लो में कन्वर्ट हो जाता है, ये हमें प्रीवियस नॉलेज से पता है। और टर्बुलेंट फ्लो जब भी होएगा, क्योंकि पॉसिबली ये वॉल्स ढंग से ओपन नहीं हो पा रहे हो, ढंग से फंक्शन नहीं कर पा रहे हो, वॉट एवर द रीज़न इज, ड्यू टू द टर्बुलेंट फ्लो ऑफ द फ्लूइड और ब्लड, ये ब्लड जैसे ही वेंट्रिकल्स की वॉल पे स्ट्राइक करेगा तो एक साउंड प्रोड्यूस करेगा, जिसे ही हम नाम दे देते हैं S3। ओके, नाउ क्योंकि ये हो रहा है वेंट्रिकल्स में ब्लड के स्ट्राइक करने की वजह से, तो इससे ही हम एक और नाम दे देते हैं, दैट इज वेंट्रिकुलर गैलप रिदम। वेंट्रिकुलर गैलप रिदम। ओके, एंड अच्छा, नाउ द क्वेश्चन अराइजेज, ठीक है, S3 किसके बाद आता है, S3 कौन से साउंड के बाद आता है? तो यदि ऑडली स्पीकिंग तो हमें पता है S2 के बाद आएगा, जब फिर से एट्रियोपल्मोनरी वॉल्स क्लोज हो चुके हैं, उसके बाद एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स ओपन होंगे, एंड देन द फ्लूइड विल स्ट्राइक द वॉल्स ऑफ वेंट्रिकल्स। एंड यदि क्लियरली बात की जाए तो S2 के बाद आता है ओपनिंग स्नैप, दैट वाज ड्यू टू ओपनिंग ऑफ दीज वॉल्स। ओपनिंग स्नैप के जस्ट बाद हम सुन सकते हैं S3 को विद द अगेन बेल पोर्शन ऑफ आर स्टेथ। सो आई थिंक इट इज़ वेरी वेरी क्लियर। नाउ S4 की यदि बात की जाए, यहाँ पे एट्रियल सिस्टोल के ड्यूरिंग एट्रिया एक्सेसिव फोर्स जनरेट कर रही हैं, और यही एक्सेसिव फोर्स हमें वी कैन हियर इट एज S4, ठीक है। अब सिंपल सी चीज़ है, S3 को हमने कहा था वेंट्रिकुलर गैलप रिदम, सो इसी तरीके से S4 को हम कहते हैं एट्रियल गैलप रिदम। ओके, नाउ अभी हमने एक डायग्राम ड्रॉ किया था समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो यहाँ पे यदि हम S3 और S4 को मार्क करना चाहें तो हम कहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने देखा ओपनिंग स्नैप हो गया, तो ओपनिंग स्नैप के बाद हमने देखा था कि ड्यू टू वेंट्रिकुलर टर्बुलेंट फ्लो ऑफ फ्लूइड इन द वेंट्रिकल्स, यहाँ पे हमें सुनाई दी थी S3, अगेन दैट वाज वेंट्रिकुलर गैलप रिदम। और इसके बाद जब एट्रिया एक्सेसिव फोर्स जनरेट कर रही थी ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टोल, अगेन आई एम सेइंग एट्रियल सिस्टोल के ड्यूरिंग, सो वी लेबल्ड इट एज S4, एट्रियल गैलप रिदम ड्यूरिंग द फेज ऑफ, अगेन आई एम सेइंग एट्रियल सिस्टोल। सो दिस शुड बी वेरी वेरी क्लियर, ठीक है। अब यहाँ पे व्हाट इज दिस हैपनिंग, एक और हम क्रॉनिक तो नहीं बट बेनाइन कंडीशन की बात करते हैं, ठीक है। एक टर्म आता है जिसको हम कहते हैं एट्रियल मिक्सोमा, और वेरी इंपॉर्टेंट पैथोलॉजी है, ठीक है। अच्छा, नाम से क्या पता चल रहा है, मिक्सोमा मीन्स कोई ट्यूमर है, तो यस इट इज़ अ ट्यूमर, इट इज़ अ बिनाइन ट्यूमर,
not only benign tumor but I can say here most common benign tumor of heart, ठीक है, atrial myxoma particularly it arises in atrium कौन सी, तो we would say left atrium, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है हमारे लिए समझना कि एट्रियल मिक्सोमा इट इज़ अ पेडंकुलेटेड ट्यूमर, ठीक है। देखो माहौल क्या है, फिर से हमने ये बना दी हार्ट की वॉल, ठीक है, और ये हो गया हमारा लेफ्ट एट्रियम, ठीक है। तो लेफ्ट एट्रियम की वॉल से एक ट्यूमर ग्रो कर रहा है, वी लेबल्ड इट एज, ठीक है, समथिंग लाइक दिस, एक ट्यूमर ग्रो किया और ये ग्रो ऐसे कर रहा है जैसे कोई पेंडुलम हो, इसलिए हमने इसे कहा कि पेडंकुलेटेड ट्यूमर। नाउ इट इज़ फ्री टू फ्लोट, ठीक है, यदि ये एट्रिया की वॉल्व है और ये हमारा ट्यूमर है, सो दिस ट्यूमर इज़ फ्री टू फ्लोट, और इसी इसकी की फ्री फ्लोटिंग की वजह से हमें एबनॉर्मल साउंड सुनाई देगी, जिसकी वजह से हम इसे यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं हार्ट साउंड में, ठीक है। कैसे कि ब्लड एंटर कर रहा है लेफ्ट एट्रियम में, अच्छा यहाँ पे ये वॉल्व भी ऑब्वियसली ओपन ही होंगे, ओके। नाउ इम्पॉर्टेंट क्या है कि जब ये ब्लड एंटर करेगा लेफ्ट एट्रियम में, तो ये इस ट्यूमर को क्या करेगा, इट विल कॉज दिस ट्यूमर टू मूव, और ये ट्यूमर मूव करके कहाँ हिट करेगा, इन वॉल्स पे, ठीक है। ये ट्यूमर ऑब्वियसली पेडिकुलेटेड है, मूव करेगा, हिट करेगा वॉल्स पे, और जैसे ही हिट करेगा तो हमें सुनाई देगी साउंड, ठीक है। सो दैट विल बी द ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग। अच्छा अब ये साउंड कौन सी साउंड के बाद सुनाई देगी, तो हमने अभी देखा था कि जब भी वॉल्स ओपन होते हैं, ठीक है, ये वाले, तो हमें सुनाई देती है क्या, ओपनिंग स्नैप, इसको हमने बहुत ही डिटेल में देख लिया। ओपनिंग स्नैप के जस्ट बाद हमें सुनाई देगी एट्रियल मिक्सोमा की साउंड, ओके, एंड दैट इज ऑल्सो कॉल्ड एज ट्यूमर प्लॉप साउंड। अच्छा ठीक है, अब हमारे लिए इम्पॉर्टेंट क्या है कि एट्रियल मिक्सोमा का कोई भी पेशेंट है, हाउ इट प्रेजेंट, इट इज़ कॉमनली प्रेजेंट इन फीमेल्स, मोर प्रिसाइसली आई शुड से यंग फीमेल्स, ठीक है। तो कोई भी यंग फीमेल आपके पास ओपीडी में आई और प्रेजेंट करती है डिस्पनिया, ठीक है, वेरी कॉमन क्लिनिकल फाइंडिंग है, ये हमें पता है, ठीक है। और प्रिसाइसली हम कहें डिस्पनिया ऑन एक्सर्शन, ठीक है। एक और टर्म हम इसको दे सकते हैं, दैट इज़ ब्रेथलेसनेस, ठीक है। कोई बड़ी बात नहीं है, कोई भी आपसे आके कहता है कि मैं क्या ज़्यादा काम करती हूँ तो क्या होती है, मुझे थकान होती है और सांस फूलती है। अब यंग फीमेल, क्योंकि ये है यंग फीमेल, तो ऑब्वियसली ये नॉर्मल फाइंडिंग तो नहीं है, ठीक है। यंग एज में इस एज ग्रुप की महिलाएं आराम से काम करती हैं और खूब सारा काम करती हैं, बट इसको क्योंकि तकलीफ हो रही है, तो सबसे पहले तो हमारा ध्यान किस ओर जाता है, यस, सबसे पहले तो हमारा ध्यान जाएगा एनीमिया की तरफ, ठीक है, जो भी फीमेल्स में काफ़ी कॉमन होता है। तो हीमोग्लोबिन इन्वेस्टिगेशन हम पहले प्रेफर करेंगे, ठीक है। हीमोग्लोबिन इन्वेस्टिगेशन हमने कराई, हीमोग्लोबिन आ गया नॉर्मल, ओके। सो नाउ व्हाट विल वी थिंक, हम पूछेंगे और क्या क्या साइंस एंड सिम्टम्स है, तो यहाँ पे एक और चीज़ बोलेगी कि देयर इज़ एफर्ट इंटॉलरेंस, फिर से चीज़ वही है, कोई भी ज़्यादा भारी सामान उठाना या फिर कोई भी भारी काम करना वो नहीं होता। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ दैट इज़ देयर इज़ मोर इम्पॉर्टेंट क्लिनिकल फाइंडिंग फॉर अस, कि पेशेंट हमें बताती है कि ये जो ब्रेथलेसनेस है ये सिटिंग पोजीशन में एग्रीवेट हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नॉर्मली क्या होता है, सिटिंग पोजीशन में पेशेंट को रिलीफ होता है किसी भी कंडीशन में, बट यहाँ पे सिटिंग पोजीशन में पेशेंट की ब्रेथलेसनेस इंक्रीज हो रही है, ठीक है। सो इट इज़ इंडिकेटिव ऑफ एट्रियल मिक्सोमा, ठीक। अब ये चीज़ें क्यों हो रही हैं, तो इसका हम रीज़न पता लगाने की कोशिश करते हैं यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे देखा, इसको थोड़ा सा, ओके, सो यहाँ पे हमने देखा कि जो भी एट्रियल मिक्सोमा का ट्यूमर है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन से कि जब भी एट्रिया में ब्लड आएगा तो ये हिट करेगा हमारे वॉल्स को। अब वॉल्स को हिट करने के साथ यहाँ पे एक और चीज़ होती है कि ये हिट तो कर रहा है, साथ में ये ट्यूमर हम देख सकते हैं हल्का हल्का जो वॉल्व्स की ओपनिंग है
इसको ब्लॉक भी कर रहा है, ठीक है। ओपनिंग बहुत ही माइन्यूट होती है, वी शुड प्रिसाइसली से कि ये जो भी ओपनिंग का एरिया है दैट इज़ 4 to 6 सेंटीमीटर स्क्वायर, बहुत ही माइन्यूट एरिया है, ठीक है। उसमें भी यदि कोई ट्यूमर आके इसको कवर कर लेता है तो क्या होगा, तो ऑब्वियसली यहाँ पे एट्रिया का प्रेशर राइज होना शुरू हो जाएगा। एट्रिया का प्रेशर राइज होगा, एट्रिया से प्रेशर डाइवर्ट होकर राइज होगा हमारे पल्मोनरी वेसल्स में, और पल्मोनरी वेसल्स से ये प्रेशर पहुँच ये प्रेशर कहाँ पे जाएगा, लंग्स में जाएगा, और लंग्स में जाके ये क्या करेगा, वी से इट एज दैट इट विल कॉज पल्मोनरी इडीमा, ओके। और हम यहाँ पे समझ सकते हैं कि पेशेंट को ब्रेथलेसनेस हो रही है, ओके। नाउ इम्पॉर्टेंट थिंग इज जिसके बारे में हमने बात की कि ब्रेथलेसनेस इंक्रीजेज इन सिटिंग पोजीशन, सिटिंग पोजीशन में ब्रेथलेसनेस इंक्रीज हो रही है, और वो क्यों हो रही है बहुत आसानी से हम समझ सकते हैं, ठीक है। सपोज कि हमने पेशेंट लेटा हुआ है सुपाइन पोजीशन में, तो सुपाइन पोजीशन में उसको दिक्कत नहीं है क्योंकि ट्यूमर नॉर्मली इस फेज में है ड्यूरिंग सुपाइन पोजीशन, ठीक है। बट जैसे ही पेशेंट आया सिटिंग पोजीशन में तो ड्यू टू ग्रेविटी ये ट्यूमर हो गया फॉल, ठीक है। और फॉल आके कहाँ पे आ गया, इस पोजीशन में ट्यूमर, क्योंकि ग्रेविटी की वजह से फॉल हो रहा है। सो दिस इज द रीजन कि पेशेंट हमें बता रहा है कि ब्रेथलेसनेस इंक्रीजेज इन सिटिंग पोजीशन, और इस चीज़ को हम पर्टिकुलर एक टर्म देते हैं दैट इज कॉल्ड एज प्लेटिपनिया। So platypnea becomes very important sign for us to diagnose what we call as atrial myxoma, ठीक है। इसके बाद हम एग्जामिनेशन करेंगे, तो एग्जामिनेशन में हमें क्या मिलेगा, एग्जामिनेशन में हमें मिलेगा ऑब्वियसली द थिंग दैट वी सॉ एज और ट्यूमर प्लॉप साउंड, ओके। इसके साथ हमें एक और चीज़ मिल सकती है दैट इज लंग क्रेपिटेशंस। इंपॉर्टेंट हमारे लिए एक चीज़ होती है दैट इज़ मर्मर्स, ठीक है। अब इस केस में मर्मर्स क्यों हो रहे हैं, फिर से बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। हमें पता है कि जब ट्यूमर ने, एक मिनट इसको पूरा तो लिख लूँ, हाँ ये सही है ना, ठीक है। जब ट्यूमर ने हमारी ओपनिंग को क्या कर लिया, ब्लॉक कर दिया, तो ब्लॉक कर दिया तो अब लिक्विड के पास जाने के लिए बहुत ही कम स्पेस बच जाता है, और जब कम स्पेस से लिक्विड फ्लो होगा तो फिर से क्या होगा, लिक्विड की फ्लो हो जाएगी टर्ब्यूलेंस, और टर्ब्यूलेंट फ्लो में हमें पता है क्या प्रोड्यूस होते हैं, मर्मर्स प्रोड्यूस होते हैं। सो यहाँ पे मर्मर्स हो सकते हैं, और कैसे मर्मर्स होंगे, ठीक है। कौन से फेज में हो रही है ये सारा माहौल, कौन से फेज में हो रहे हैं, यस डायस्टोलिक फेज में हो रहे हैं, वेंट्रिकल्स के डायस्टोलिक फेज में हो रहे हैं। सो देयर विल बी डायस्टोलिक मर्मर्स, ठीक है। मोर प्रिसाइसली मैं कहूँ तो दे आर मिड टू लेट डायस्टोलिक मर्मर्स, ओके। अब इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे हम कौन सी प्रेफर करेंगे, तो देखिए जनरली कार्डियक कोई प्रॉब्लम होती है या फिर वेंट्रिकल्स की प्रॉब्लम होती है तो इन्वेस्टिगेशन हम प्रेफर करते हैं कौन सी, ट्रांसथोरेसिक एको। बट बिकॉज देयर इज़ प्रॉब्लम इन एट्रिया, तो एट्रिया के लिए प्रेफर्ड होती है ट्रांस ईसोफेजल एको। सो व्हाट वी कॉल एज ट्रांस ईसोफेजल एको, ओके। अच्छा, यदि ट्रीटमेंट की बात की जाए तो एट्रियल मैक्सोमा का ट्रीटमेंट, ठीक है, बेनाइन कंडीशन है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ट्रीटमेंट इज सर्जिकल रिसेक्शन, सो वी डोंट नीड टू थिंक अप मच, एंड यस सिंस इट इज़ अ बेनाइन ट्यूमर द प्रोग्नोसिस इज गुड हियर, सो वी कैन से वी हैव अ गुड प्रोग्नोसिस। फिर से हम एक बार जस्ट क्विक रिकैप करके देखते हैं एट्रियल मैक्सोमा का। यस वी नो दैट इट इज़ अ पेडिंकुलेटेड बेनाइन ट्यूमर इन लेफ्ट एट्रियम, नॉट, ठीक है, 100% हम नहीं कह सकते लेफ्ट एट्रियम 100% कुछ भी नहीं होता, राइट एट्रियम में भी हो सकता है, बट मोर कॉमनली इट इज़ इन लेफ्ट एट्रियम, ठीक है। साइंस और सिम्टम्स के बारे में हमने बात की, डिस्पनिया ऑन एक्सर्शन, ऐसे कुछ एफर्ट इंटॉलरेंस जैसे एक यंग फीमेल हमारे साथ में लेके आएगी, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमने देखी प्लेटिपनिया, दैट ब्रेथलेसनेस इंक्रीजेज इन सिटिंग पोजीशन, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ हमें क्वेश्चन में न्यूरोलॉजिकल फाइंडिंग्स भी मिल सकती हैं। न्यूरोलॉजिकल फाइंडिंग्स फॉर एग्जांपल देयर इज सडन लॉस ऑफ विजन इन वन आई, वी से लॉस ऑफ विजन इन वन आई, या फिर हम कह सकते हैं, ठीक है, सडन वीकनेस आ जाती है फिंगर्स में, ओके। सो ये न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स हैं। हो क्यों रहे, ट्रांजिशमेंट इस्चेमिक अटैक, अचानक से इस्चेमिक अटैक आ रहा है। अब ये नॉर्मली क्यों होता है, नॉर्मली ये होता है, ठीक है, ड्यू टू वी कैन से इस्चीमिया हो रहा है। इस्चीमिया किस वजह से हो रहा है, यस इस्चीमिया इज़ ड्यू टू एम्बलिज्म,
ठीक है। बट वाई आर वी डिस्कसिंग इट इन एट्रियल मैक्सोमा, क्योंकि ये तो बिनाइन ट्यूमर है। तो देखिए बिनाइन ट्यूमर है, बट बिनाइन ट्यूमर ऑब्वियसली अपने पास ट्यूमर है तो टेंडेंसी रखता है कि अब हार्ट में क्लॉट फॉर्मेशन के चांसेस हैं, और क्लॉट फॉर्मेशन होगा, कहाँ गया, क्लॉट फॉर्मेशन होगा तो इसके पास टेंडेंसी है कि कोई भी क्लॉट टूट के पल्मोनरी वेसल्स में फ्लो हो जाए साथ में, और वेसल्स में फ्लो हो जाएगा तो कहीं पे भी जाके अटक सकता है, दैट मीन इट कैन कॉज एम्बोलिज्म। सो ट्रांसिएंट इस्केमिक अटैक के सिम्टम्स हमें मिल सकते हैं, ठीक है। ऑब्वियसली एक्सेसरी चीज़ है। इंपॉर्टेंटली हमने ये देख लिया कि यस इट इज़ अ बिनाइन ट्यूमर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा कुछ और क्वेश्चंस जो कॉमनली बन सकते हैं, ठीक है। मोस्ट कॉमन बिनाइन ट्यूमर ऑफ हार्ट, आर डायरेक्ट आंसर विल बी एट्रियल मैक्सोमा, ठीक है। यदि क्वेश्चन बने विच इज़ द मोस्ट कॉमन ट्यूमर ऑफ हार्ट, तो इसका आंसर परहैप्स वी नो, ठीक है। दिस इज मेटास्टैटिक्स। मेटास्टैटिक ट्यूमर्स हार्ट में मोस्ट कॉमनली होते हैं, मीन्स दूसरी जगह से आ रहे हैं। इनमें भी कौन कौन से होते हैं, प्राइमरीली देर इज ओट सेल कार्सिनोमा, ओके। और कौन कौन से होते हैं जो हार्ट में मेटास्टेसिस करते हैं, यस ब्रेस्ट सेल कार्सिनोमा, और व्हाट वी कॉल एज ब्रेस्ट कार्सिनोमा, और वी कैन से एज मैलिग्नेंट मेलानोमा, ओके। यदि बात की जाए मोस्ट कॉमन प्राइमरी मैलिग्नेंट ट्यूमर ऑफ हार्ट की, जो हार्ट में ही ओरिजिनेट कर रहा है, सो दिस इज यस दर इज एंजियो सार्कोमा। अब यहाँ पे एक और कंडीशन होती है जिसमें भी सेम सिम्टम्स सेम फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं, बिकॉज कंडीशन की पैथोजेनेसिस भी लगभग सेम है, ठीक है। एंड दैट कंडीशन इज कॉल्ड एज पेपिलरी इलास्टोमा। yes it is, there is also tumor but it is on the leaflets of the wall, ठीक है। पहले ट्यूमर अराइज हो रहा था वॉल से, आर्टरी की वॉल से, यहाँ से कहीं, बट अब अराइज होगा ट्यूमर कहीं, ये हमारे वॉल्स हैं और इनकी लीफलेट से कहीं अराइज हो गया ये ट्यूमर, ठीक है। तो फिर से क्या कर रहा है, ओपनिंग को ब्लॉक कर रहा है, सेम सिम्टम्स आएंगे, ब्रेथलेसनेस, व्हाट वी कॉल्ड एज एक्सर्शन डिस्निया, एक्सर्शन इनटॉलरेंस, ठीक है। बट डिफ्रेंशिएट हम इजीली कर सकते हैं कि यहाँ पे ट्यूमर प्लॉप साउंड कैरेक्टरिस्टिकली प्रेजेंट नहीं होगी, ठीक है। अच्छा, पेपिलरी इलास्टोमा का यदि ट्रीटमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे क्या हम सर्जिकल रिसेक्शन कर सकते हैं, ऑब्वियसली यहाँ पे सर्जिकल रिसेक्शन पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे इसका सिंपल सा ट्रीटमेंट जो है कि हमें वॉल्स ही दोबारा चेंज करने पड़ेंगे, मीन्स वी नीड अ प्रोस्थेटिक वॉल सर्जरी। अब हमारे सामने यहाँ पे एक और एबनॉर्मल हार्ट साउंड आती है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं पेरिकार्डियल शटर। इसके और भी नाम है, दैट अ पेरिकार्डियल शॉक, पेरिकार्डियल नॉक, ओके। प्राइमरली व्हाट वी नीड टू अंडरस्टैंड इज, ठीक है, सबसे पहले तो ये किस कंडीशन से एसोसिएटेड है, सो दैट इज़ वेरी common condition in India, that is tuberculosis, ठीक है। Now what we are going to discuss here is extrapulmonary tuberculosis is there, ठीक है। extrapulmonary tuberculosis involving pericarditis, ठीक है। उस केस में ये चीज़ होती है, तो इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले extrapulmonary tuberculosis, ओके। मोस्ट कॉमनली विच इज़ द साइट इन्वॉल्विंग extrapulmonary tuberculosis, ठीक है। So most commonly it involves cervical lymph nodes, okay। अब यहाँ पे हमारे लिए एक पॉसिबल क्वेश्चन इज एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी, ठीक है, इन्वॉल्विंग सर्वाइकल लिम्फ नोड्स। हमें पता है हम टीबी में क्या करते हैं, हम गॉन्स फोकस करते हैं, ठीक है। तो इस केस में हम गॉन्स फोकस के लिए कौन सी साइट प्रेफर करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू रिमेंबर, ठीक है। एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी in which there is a lymphadenopathy of cervical lymph nodes, involvement of cervical lymph nodes, यहाँ पे lymph nodes का enlargement हो रहा है, ठीक है। कभी कभार तो इतना enlargement हो जाता है कि lymph nodes burst कर जाते हैं, ठीक है। then the patient the symptoms of cold abscess whatever, what we need to focus on is gons focus के लिए हम कौन सी साइड यहाँ पे प्रेफर करेंगे, and we must remember it is tonsils, ओके। अच्छा, अब यहाँ पे हम सिम्टम्स देखते हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा पेशेंट क्या क्या हमारे पास सिम्टम्स लेके आएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल
देयर इज हाई ग्रेड लो ग्रेड फीवर, या इट इज़ कॉमन इन टीबी। और नॉर्मली होता क्या है कि इवनिंग के टाइम पे जो भी डस्ट टाइम होता है वहाँ पे पेशेंट का बॉडी टेम्परेचर राइज होना शुरू हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा क्या पेशेंट प्रेजेंट करेगा, चेस्ट पेन, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ हम देखते हैं कि जो भी चेस्ट पेन होता है ये रेडिएट करता है, और कहाँ रेडिएट करता है, ठीक है, ये हम अपने कॉमन एनाटमी के नॉलेज से बता सकते हैं कि इस केस में चेस्ट पेन जो होगा वो रेडिएट करेगा टुवर्ड्स आर लेफ्ट शोल्डर। अच्छा, क्यों कर रहा है, देखो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट कौन सी नर्व का है, फ्रेनिक नर्व का इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पे, ठीक है, जो हमारे इस रीजन को सप्लाई कर रही है। हमें पता है यहाँ से फ्रेनिक नर्व पास होती है, तो फ्रेनिक नर्व के इन्वॉल्वमेंट की वजह से जो पेन होता है वो हमारा रेडिएट होता है लेफ्ट शोल्डर में। यदि सिमिलरली इसको हम और डीप में जाके डिफ्रेंशिएट करना चाहें विद द पेन ऑफ राइट शोल्डर, let me move it here, it is radiating due to involvement of gallbladder। gallbladder का जो भी पेन होता है वो रेडिएट करता है राइट शोल्डर में। ओके, वापस टॉपिक पे आते हैं, ठीक है। हमने कहा पेशेंट को हुआ चेस्ट पेन जो रेडिएट कर रहा है लेफ्ट शोल्डर पे, लेफ्ट कौन सा, सॉरी मेरा तो अच्छा ठीक है। इसके अलावा क्या पेशेंट सिम्टम्स शो कर रहा है, यस देयर आर नाइट स्वेट्स, and one more important thing, that is a weight loss, what we call as involuntary weight loss। okay, अब इसके लिए एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया होता है, हम वेट लॉस कब कहते हैं। सो द क्राइटेरिया वी नीड टू रिमेंबर इज दैट व्हेन द वेट लॉस इज मोर देन 5% ऑफ टोटल वेट ओवर 6 months। ओके, ठीक है, ये सारे सिम्टम्स लेके पेशेंट हमारे पास आया, और पेशेंट के एग्जामिनेशन में हमें एक स्क्रैची साउंड सुनाई दी। ओके, ऑस्कल्टेशन हमने किया पेशेंट का, ऑस्कल्टेशन में हमें क्या सुनाई दी, एक स्क्रैची साउंड, दैट वाज ड्यू टू पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब, ठीक है। बट अब वही बात है कि हमारे सपने में शिव जी आके बता के तो नहीं गए थे कि ये पेरिकार्डियल रब की वजह से ही हो रही है। तो इसके लिए हमने क्या किया, हमारे पास ऑब्वियसली दूसरा ऑप्शन भी है कि ये प्लूरल फ्रिक्शन रब की वजह से भी हो सकती है, उसमें भी लगभग सेम ही साउंड सुनाई देती है। सो हमने क्या कहा, ठीक है, पेशेंट को कहा हमने कि आप ब्रेथ को होल्ड कीजिए, होल्डिंग ब्रेथ। तो अब जब भी पेशेंट ब्रेथ को होल्ड करेगा, तो इन दिस केस इफ स्टिल द साउंड परसिस्ट्स, यदि अब भी हमारी साउंड परसिस्ट करती है, तो वी कैन से दैट यस दिस साउंड इज ड्यू टू पेरिकार्डियल फ्रिक्शन, बिकॉज सिंस द पेशेंट इज होल्डिंग हिज ब्रेथ, तो लंग्स अब एक्सपेंड नहीं कर रहे हैं, और लंग्स एक्सपेंड नहीं कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली साउंड यदि प्लूरल रब होता, ठीक है, हम इसको फिर से डिफ्रेंशिएट किससे से कर रहे हैं, प्लूरल रब से, तो यदि प्लूरल रब होता तो अब साउंड नहीं आनी चाहिए थी, बट यदि आ रही है तो इट इज़ यस पेरिकार्डियल फ्रिक्शन। सो अगेन इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर रिमेंबर कि हम डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं दोनों को, होल्डिंग ब्रेथ से, ठीक है। अब प्लूरल रब में एक और चीज़ होती है, सपोज कि हमने होल्ड ब्रेथ करवाई और स्टिल साउंड आ रही है, फिर हम क्या कहेंगे, पेशेंट को आप डीप इंस्पिरेशन कीजिए, डीप इंस्पिरेशन, फिर से अब डीप इंस्पिरेशन होगा तो क्या होगा, लंग्स होंगे एक्सपेंड, और लंग जब एक्सपेंड होंगे तो फिर से साउंड क्या होगी, एग्रीवेट हो जाएगी, देन वी कैन क्लियरली से दैट इट इज़ ड्यू टू प्लूरल रब। अब इसके बाद हमारे इम्पॉर्टेंट आ जाते हैं इन्वेस्टिगेशन, ठीक है। हमने क्या किया, पेशेंट के साइंस और सिम्टम्स असेस किए जो हमने अभी अभी देखे। इसके बाद हमने क्या किया, एग्जामिन किया पेशेंट का, ऑस्कल्टेशन किया, एंड देन वी सजेस्टेड द पेशेंट टू हैव एन ईसीजी, ठीक है। अब ईसीजी हमें इंडिकेट करेगा आगे के हमारे ट्रीटमेंट प्रोसीजर की तरफ। तो यहाँ पे ईसीजी में इंपॉर्टेंट फाइंडिंग हमें देखने को मिलती है, दैट इज़ एसटी एलिवेशन। अब अगेन इस केस में जो एसटी एलिवेशन है, इसको हमें डिफ्रेंशिएट करना है जो एसटी एलिवेशन होता है हमारे एमआई में, ठीक है। तो देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी चीज़ है, हमने कहा ये हमारा एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी का केस है,
और इस केस में जो भी ST एलिवेशन हो रहा है, चीज़ जो हमने यहाँ पे नोटिस की कि जो एलिवेशन है, हाँ एलिवेशन है, इस केस में इट इज़ समवॉट कॉन्केव एंड इन दिस केस इट इज़ समवॉट कॉन्वेक्स एंड दिस इज द मेजर डिफरेंस वी नीड टू रिमेंबर. ST elevation in tubercular pericarditis or extrapulmonary TB, whatever we say, is concave. और MI के केस में क्या हो रहा है, यहाँ पे कॉन्वेक्स हो रहा है, इसीलिए इसको एक और टर्म हम दे देते हैं, दैट इज टॉम्बस्टोन अपीयरेंस. ऐसा लग रहा है कहीं टॉम खड़ा हुआ है. हाँ मतलब लग नहीं रहा पर लगा लेते हैं. चलो एक और चीज़ इसको हम एक और नाम दे देते, दैट इज़ पैरेडी साइन. आई थिंक स्पेलिंग सही हो मेरी, ठीक है. और एक और कैरेक्टरिस्टिक फाइंडिंग देखने को मिलती है हमें डिफरेंस में. क्या यहाँ पे जो मैंने चीज़ गलत ड्रॉ की है, दैट इज़ टी वेव. सो वी हैव टी वेव इन्वर्जन. Okay, so what we got is that there is ST elevation in tuberculous pericarditis. Okay, now हमें पता है ECG में 12 लीड्स होती हैं, so 11 out of 12 लीड्स will show ST elevation. ठीक है, एक लीड जो एलिवेशन ना करके डिप्रेशन शो करेगी, जिसके बारे में आई थिंक वी नो, जो ऑब्वियसली रेसिप्रोकल चेंजेस शो करती है. ठीक है, नॉर्मली सारी जो लीड्स होती हैं वो क्या, जो हमारी प्योर QRS वेव को सारी पॉजिटिव शो करती हैं, बट देयर इज़ अ लीड दैट शोज देम नेगेटिव एंड वी आर टॉकिंग अबाउट AVR लीड. सो AVR लीड दिस विल शो जस्ट अ रेसिप्रोकल चेंजेस. इसकी यदि हम एक मिरर इमेज बनाने की शो करें तो ऐसा कुछ हमें दिखेगा AVR में. ओके, लेट मी ड्रॉ समथिंग लाइक दिस. Then again the concavity and the T wave also here will be negative. So there will be reciprocal changes in AVR lead and all the and where और जहाँ ST एलिवेशन होना चाहिए था वहाँ पे हम यहाँ देखते हैं कि ST डिप्रेशन है. अब इसके बाद ECG के बाद यदि हम फर्दर इन्वेस्टिगेशन की तरफ जाएं, दैट इज़ इफ़ वी डन इकोकार्डियोग्राफी, तो इकोकार्डियोग्राफी में हमें क्या दिखेगा, ऑब्वियसली पेरिकार्डियल इफ्यूजन दिखेगा. ठीक है, देखिए नॉर्मली हमें पता है कि पेरिकार्डियल कैविटी में फ्लूइड होता है. एक्सेसिव फ्लूइड की वजह से हमने ऑस्कल्टेशन में एक इम्पॉर्टेंट फाइंडिंग देखी, दैट इज़ व्हाट वी कॉल एज स्क्रैची साउंड, जो हमें सुनाई दी थी, जिसको हमने नाम दिया था पेरिकार्डियल और फ्रिक्शन रब. ठीक है, अब कार्डियोग्राफी के बाद में यदि हम पैरासिंथेसिस करते हैं, ठीक है, फ्लूइड की पैरासिंथेसिस, यदि पेशेंट हमें कंसेंट दे देता है, तो हम जब भी टैप लेते हैं तो उसके साथ हम एक इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस कर सकते हैं, जो ट्यूबरक्लोसिस के लिए करेंटली बहुत ही ज़्यादा यूज़ की जा रही है. यस, वी आर गेसिंग इट राइट. ठीक है, दैट इज़ टर्म्ड एज CB नॉट. ठीक है, ठीक है, यदि पल्मोनरी TB होता है तो हम स्प्यूटम के साथ CB नॉट एग्जामिनेशन करते हैं, बट सिंस देयर इज इन्वॉल्वमेंट ऑफ पेरिकार्डियल कैविटी, हम पेरिकार्डियल फ्लूइड के साथ कर सकते हैं, और इस केस में हम ईजीली एंड कन्फर्मेटरी डायग्नोसिस बना सकते हैं. को एक और नाम दिया जाता है, दैट इज जीन एक्सपर्ट. ठीक है, सो वी डिस्कस्ड अबाउट एक्स्ट्रा पल्मोनरी पेरिकार्डाइटिस और ट्यूबरक्लोसिस. ठीक है, हाँ वो बात वही है. अच्छा, इस केस में यदि ट्रीटमेंट की बात की जाए तो ट्रीटमेंट ये हमें पता है. ठीक है, इसमें हमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है नहीं. क्या होगी, यस, एंटी ट्यूबरकुलर थेरेपी होगी फॉर 6 months, व्हाट वी कॉल एज HRZDS रेजिमेन. ओके, इसके बारे में हमें पता है. अब यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट कंडीशन हमारे सामने आती है, दैट इज़ कॉम्प्लिकेशन ऑफ दिस एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस. ठीक है, जिसको हम नाम देते हैं व्हाट इज़ कॉल्ड एज कंस्ट्रिक्टिव पेरिकार्डाइटिस. सो अगेन आई हैव ट्राइड टू ड्रॉ इमेज ऑफ हार्ट. ठीक है, आई नो पिकासो नहीं हूँ मैं, ठीक है, पर अंडरस्टैंड हम कर सकते हैं. ठीक है, सो हमने क्या किया, कोई भी जो भी ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस का पेशेंट था उसको हमने थेरेपी दी 6 महीने तक, एज वी डिस्कस्ड इट. और थेरेपी के बाद उसको व्हाट इज़ हैपनिंग,
वेट। सो थेरेपी के बाद जब पेशेंट हमारे पास आया तो उसके सिम्टम्स अब धीरे धीरे ठीक होने लगे थे, रिसाइड कर गए, बट ना चाहते हुए भी एक कॉम्प्लिकेशन डेवलप हो गई। व्हाट इज वी टर्म इट एज एग सेल कैल्सिफिकेशन, ठीक है। जैसे एग के चारों ओर यस कवरिंग होती है, तो वैसे ही यहाँ पे क्या होगी, हार्ट के चारों ओर क्या कैल्सिफिकेशन होना शुरू हो जाएगा। ओके अब ये कैल्सिफिकेशन क्या करेगा, हार्ट को यस एक्सपैंड करने से रोकेगा, ठीक है। लेट अस अज्यूम कि अब वेंट्रिकल्स के बाहर एक कवरिंग हो गई है, तो जब भी वेंट्रिकल्स में ब्लड आने की कोशिश करेगा, we were discussing that due to unable or expansion of ventricles and regurgitation of blood, there is a characteristic sound that we discussed earlier and named it as pericardial shudder, ठीक है। कई जगह पे हमें इसका नाम पेरिकार्डियल शॉक भी मिल सकता है, पेरिकार्डियल नॉक भी मिल सकता है, बट इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू आइडेंटिफाई रिमेंबर इज दैट इट इज़ इन present in constrictive pericarditis, that is complication of again extrapulmonary TB, ठीक है। extrapulmonary TB में हमें क्या मिला था, that was pericardial friction rub। हमें इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करना भी आना चाहिए। pericardial friction अगेन was in extrapulmonary TB का जो ongoing केस था, ट्रीटमेंट के बाद ये कंडीशन डेवलप होती है, ठीक है। ओके सो एज वी तो हमने देखा था कि यहाँ पे क्या हो रहा था, ओपनिंग स्नैप के बाद वेंट्रिकुलर गैलप रिदम दैट वी डिस्कस्ड एज वेंट्रिकुलर गैलप रिदम की वजह से S3 हमें सुनाई दे रहा था। अच्छा अब पेरिकार्डियल व्हाट वी कॉल्ड एज पेरिकार्डियल शडर, उसमें क्या हो रहा था, उसमें भी सेम चीज़ रोज हो रही थी। वेंट्रिकल्स में जब वॉल ब्लड फिल हो रहा था तो वहाँ पे उसकी रिगर्जिटेशन की वजह से साउंड सुनाई दे रही थी। तो व्हेन विल वी सी, हमें कार्डियक साइकिल में फिर से पेरिकार्डियल शडर कब सुनाई देगा, सो इट विल अराउंड S3, ठीक है। सो हियर वी शुड मार्क, ठीक है, यहाँ पे हम मार्क कर सकते हैं कि समवॉट अराउंड दिस एरिया वी कैन हियर पेरिकार्डियल शडर। So again this is a very important sequence of sounds, S1 ejection click, S2 opening snap, S3 shudder, S4, ठीक है। इसके बाद और भी हार्ट साउंड्स में काफ़ी कुछ है, we'll discuss it in next वीडियो। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।